कर्ड मत दो बच्चों को विंटर में, बच्चे को खांसी जुकाम हो जाएगा। मैं फिर से बोल रही हूँ, ऐसा नहीं होता है। सर्दी खांसी जुकाम वायरस बैक्टीरिया से होता है, कर्ड से नहीं होता है। कर्ड बच्चे की बॉडी के लिए बहुत हेल्दी होता है। कर्ड में प्रोबायोटिक होता है जो बच्चे की गट हेल्थ के लिए इम्पोर्टेंट है। कर्ड में कैल्शियम, विटामिन, प्रोटीन्स होते हैं जो बच्चे की इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। अगर आप दूसरे फूड्स के साथ मिक्स कर दोगे तो ये टेस्टी भी बनाता है फूड को, प्लस बच्चे के फूड को डाइजेस्ट करने में भी हेल्प करता है। सो विंटर में आप बच्चे को कर्ड दे सकते हो। मैं अपने बेटे को भी एवरीडे 1 बॉल ऑफ कर्ड एक मील में जरूर देती हूँ और उसे बहुत पसंद है।